यार अब तो चिप्स भी खत्म हो गए, भूख लग रही है, कुछ बाहर खाने चले? बाहर क्यों चले, ट्रेन अभी चलने वाली है, रहने दे। यार भूख लग रही है, अभी तो ट्रेन रुकी हुई है, मैं तो जा रही हूँ। जा ले, फिर टाइम से आ जियो। आ रही हूँ 5 मिनट में। ठीक है। भैया एक छोले भटूरे की प्लेट बना दो। अच्छे लग रहे हैं, यही खा लेती हूँ, अभी तो ट्रेन खड़ी है। टेस्टी है, स्वाद तो सही है, मिर्ची ज्यादा है पर कोई नहीं, मजा आ रहा है। चलो खा लिया। मिर्च लग रही है, बहुत प्यास भी लग रही है। कहाँ मिलेगा पानी, आगे देख कर आती हूँ थोड़ा। आई क्यों नहीं अभी तक ये? आप देख के आना। ठीक है। ओहो, ट्रेन स्टार्ट हो गई। प्रियल, प्रियल कहाँ है? ओए मेरी ट्रेन, ट्रेन, अरे रुको, ट्रेन कहाँ गई? ट्रेन। गाइस, प्रियल नेक्स्ट वीडियो में चाहिए तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी।